Hi guys, good morning, and I'm back in Chennai, yay, with the one and only, you know, Zoe here again with us. She is doing my another beautiful makeup today, but not in South Indian look. We are trying some Punjabi look, not exactly Punjabi, but a good look. And I'm just abhi naha kar aayi hu yaar. I need to do some good prep for, you know, prep on my face before I start my makeup. Because my skin has become like too dry right now in summers Chennai mein aake. So mujhe abhi ek amazing sa prep karna hai apne makeup pe ke liye. Makeup se pehle, so we'll do some prep. I use this moisturizer which is Dermatica. It's very very good for it literally hydrates my skin. I use this, then I use this Plix ka serum. Which gives really glow to my face after, you know, the moisturizer and the sunscreen is very very important. Sunscreen nahi bhulna hai hame, because hum outdoor shoot karte hai, to outdoor shoot ke liye sunscreen is must to protect your skin from, you know, itna dhoop hota hai, to skin protect karna bahut zaruri hai. So this is Clinically ka sunscreen which is really good. I am using this from last 1-2 months now and I am loving it. बहुत ही सही फील है इसका. एंड दिस इज SPF 50, सो इट इज वेरी वेरी गुड. और इसके बाद हम लगाएंगे ऑब्वियसली मेकअप ऑयल एंड देन द प्राइमर एंड देन वी विल स्टार्ट द मेकअप. सो द होल प्रोसीजर विल टेक एटलीस्ट 30 मिनट्स. हाँ, एंड देन होपली आज नर्स जल्दी आ गई है. Yeah. है ना. ओ यू अंडरस्टैंड हिंदी दिस. Oh, she's understanding Hindi now these days. So, a lot of people has asked me last time when I was in Chennai. I did a shoot with her and that look was amazing. You have all seen in my previous vlogs and, you know, on my Instagram and on her Instagram. So, now I want to ask her experience. How was your experience? Like, people messaged you or something regarding the look, or they have complimented? Because a lot of people has complimented me for the makeup for sure and for the look, of course. So I want to know your experience, like after that look, have you got some queries for your shoots or something like that? Yeah, after working with you, and like so many people came and shared your picture and asked me like how much is this makeup. Oh. I'm very happy, like doll of you, because like you're very beautiful and like a doll you are. So many people came and like asked me how much is that and how you got a contact. She's so pretty. Aww. And few of my followers, they really loved you and they just followed you. Oh, lots of love to them also who followed me through her. And of course she's a lovely makeup artist and I love the previous look and we are excited to create this look today. Yay! This will be the next level. Yes, and tomorrow again we have some kick-ass shoot and that is a South Indian look, but not the bride. So stay tuned. So this is my no makeup look right now. Thank God I'm glowing. And yeah, so we're excited about the look. Let's see how it turned out to be. And I think this lens is looking nice on my eyes. You can comment me. आप सोच रहे हो कि आज मैं इतना इंग्लिश क्यों झाड़ रही हूँ? बिकॉज नर्व्स को हिंदी समझ में ज़्यादा आती नहीं है. शी इज़ लाइक उप्स, मैं फिर से पकड़ी गई. सो दैट्स वाई एम टॉकिंग लिटिल इन इंग्लिश, बट फॉर यू गाइज आई विल. एंड मुझे पता है आप सबको इंग्लिश आती है, बट बहुत लोग बोलते हैं ना कि सबको पसंद है हमारी राष्ट्रभाषा सुनना हिंदी. सो मुझे भी बहुत पसंद है कि मैं अपनी ऑडियंस से आप सबसे हिंदी में बात करूँ, क्योंकि हिंदी से आप बहुत ज़्यादा कनेक्ट कर पाते हो. सो हाँ, ये अभी मेकअप लुक है. हम लोग अभी ट्राई कर रहे हैं कुछ अलग लुक आज के लिए. वेरी सिंपल, मैं आज के लिए कुछ ज़्यादा बोल्ड लुक नहीं करना चाह रही फेस पे, लाइक टू मच ऑफ मेकअप. एंड आई हैव नेवर ट्राइड कि मैं बहुत, यू नो, लेस मेकअप में कभी मैंने ऐसा ट्राई किया नहीं है. लास्ट टाइम वॉज ऑल्सो लेस मेकअप, बट आज भी मैं बहुत न्यूड डिसेंट मेकअप रखना चाहती हूँ. एंड लेट्स सी वो मेकअप लुक कितना अमेजिंग निकल. बहुत तो मेकअप हो चुका है हमारा यार, और हमने शुरू किया था 1 बजे. इतनी सारी रील्स, BTS और पता नहीं क्या क्या बनाते बनाते हमें बच चुके 3 ऑलरेडी. एंड यू कैन सी मेकअप इज थोड़ा बहुत डन एंड इट्स लुकिंग प्रिटी नाइस डिसेंट. एंड हेयर इज स्टिल पेंडिंग. 4 बजे तक वी आर प्लानिंग कि हम 4 बजे पहुँचे शूट करें कुछ, और उसके बाद हमारे पास 2 घंटा था कि हम अच्छा सा शूट कर सके. So last and final part touch up is going on and blush on तो हर लड़की को पसंद है, blush करना भी और लगाना भी.
Wow, this is looking so pretty. I mean, the eyes is looking bold, but the makeup is looking very simple and nice. And I am loving it. These lenses is looking also, you know, quite suiting my face. मुझे ऐसा लगता है कि brown lenses उतने अच्छे नहीं लगते face पे. But I think blue and grey से ज़्यादा better मुझे ये वाले lenses ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं. I'm really happy about it. What are you saying? So beautiful. And you make me look so pretty after makeup. And it's looking so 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 pretty. So natural and so pretty. Glossy. Yeah, I'm loving it. You know, when you do such sort of makeup, you don't feel like taking it off whole day, whole night. So you're so happy with the makeup. Makeup to ho chuka hai. Light ja rahi hai hamari. 4 baj chuke hain. Hume 3 ghante lagte hain makeup karne mein. Ye jo bolte hain, get ready with me in just 1 minute. ऐसा मेकअप 1 मिनट में बिल्कुल पॉसिबल नहीं है. ये सब झूठ है, ये सब स्कीम है, स्कैम है सबके लिए. ऐसे मेकअप को एक्चुअली में 2-3 घंटे लग जाते हैं और ऊपर से फिर आप इतनी सारी सेल्फीज लेते हो, वीडियोज बनाते हो, तो फिर 1 घंटा एक्स्ट्रा उसको ऐड कर लो. सो आई एम हैप्पी विद दिस मेकअप लुक एज ऑलवेज. शी इज़ अमेजिंग गाइज. टू फॉलो हर ऑन इंस्टाग्राम. एंड टूडे वी हैव 1 मोर अमेजिंग फोटोग्राफर विद अस. हिज नेम इज मनोज, हु इज टेकिंग अ वीडियो राइट नाउ. हम उसका वेट कर रहे थे इतने टाइम्स एंड फाइनली इज हियर. सो आई विल इंट्रोड्यूस हिम इन माई इन सम टाइम. आई डोंट नो व्हाई दिस हैपन एवरी टाइम. अभी हम इतना अमेजिंग मेकअप वेकअप करके निकले हैं फटाफट, हमें पता ही नहीं चला रेडी होते होते कि हमें इतना टाइम हो जाएगा. 4:30 बज गए एंड यहाँ पे बाहर निकलो तो बारिश जैसा मौसम हो रहा है. डोंट सीरियसली, अच्छी खासी धूप थी, अब 4:30 बजे यहाँ पे बारिश जैसा मौसम हो रहा है कि ऐसा लगा कि कभी भी बारिश आ सकती है. एंड आई जस्ट डोंट वांट टू वेस्ट माय दिस लुक. लेट्स सी कि हम यू नो टाइम से पहुँच के ये लुक को शूट कर सकते हैं. सो प्रिटी लुक यार, आई डोंट वांट टू मिस दिस आउट. She was like, you take so much time to get ready. I'm getting annoyed now. Are you saying yes or what? Yes, she's saying yes. Oh, yes, baby, we're shooting. We're shooting, baby. Relax. भाई साहब, इस जगह पे शूट करना तो इतना डिफिकल्ट टास्क था, इसलिए क्योंकि इतनी ज़ोर ज़ोर से हवाएं चल रही थी, मैं कहीं और उड़ रही थी, लहंगा कहीं और उड़ रहा था. शिवा बेचारा बोर हो रहा था कि इनका पोज देना कब तक बंद होगा. एंड ट्रस्ट मी, शिवा इतना प्यारा बच्चा था, मतलब मुझे इतना मज़ा आया इसके साथ शूट करते. वॉज सो सो गुड. लेकिन मेरा दुपट्टा तो मतलब पता नहीं कहाँ कहाँ घूम रहा था. बीच में तो मुझे डर लग रहा था शिवा के साथ शूट करने में कि कहीं मुझे मतलब यू नो कि मुझे काट नहीं देगा. बट इतना प्यारा हॉर्स मैंने आज तक नहीं देखा. मुझे स्टार्टिंग में ऐसा डर सा लग रहा था, लेकिन ये इतना कोऑपरेटिव था कि आजकल के ज़माने में तो लोग भी इतना कोऑपरेटिव नहीं होते जितना ये था. सीरियसली, अब एक टाइम पे तो ये शिवा भी बोर हो गया था, बोलेगा कि भाई इतने पैसा में इतना ही मिलेगा यार, आप इतने पोजेस ले रहे हो, मेरा एनर्जी जा चुका है. पता नहीं ये मैडम एनर्जी कैसे लाती है, उसके एक्सप्रेशन देख के ऐसे ही लग रहा है. पर बेचारे को करना पड़ रहा है क्योंकि इतनी प्यारी सी लड़की उसके साथ फोटोशूट भी करवा रही, तो उसको भी तो अच्छा लग रहा था. लुक एट हिज एक्सप्रेशन, मतलब वो मेरे दुपट्टे के अंदर घुसे ही जा रहा था. बट बहुत ही फन शूट था ये, क्योंकि एक तो हमारे पास टाइम कम था, मुझे तो ऐसा डर लग रहा था कि मैं तो क्योंकि इतना अच्छा लुक पहना, मेकअप किया था, और शिवा लकली हमें इतना प्यारा बच्चा मिल गया था, और बारिश कभी भी आ सकती थी, तो हमारे पास टाइम बहुत कम था. हमें 4 घंटे रेडी होने में लगे थे और 1/2 घंटा सिर्फ शूट करने में लगा था. बीच में शिवा नाराज़ भी हो गया था, तो उसको मनाना भी पड़ गया. सो क्यूट, आई मस्ट टेल यू, आई एम गेटिंग स्केयर्ड टू शूट
with him, but he's so adorable. He listens to us, he follow all the rules whatever given by his instructor, and his name is Shiva. Well, I'm scared, but he's generally very sweet. Yeah. You can see kitna cute hai, isne bindi bhi lagaya hai. I love you, Shiva. I wish you won't love me. Don't love me. He loves me. Yay! I think shoot ho gaya Shiva ke sath, bahut amazing shoot hua hai. और पिक्चर्स देखने के लिए आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, रूमा शर्मा इज माई इंस्टाग्राम आईडी गाइस। देखो ऐसा है, मेरा शूट से कभी मन भरता नहीं है, चाहे जितनी भी तबीयत खराब हो। अब हम बाहर से शूट करके आए, वहाँ पे बारिश हो रही थी, बट शूट बहुत अमेजिंग है। नाउ वी हैव थॉट कि हम इतने अमेजिंग से बाथटब में कुछ किलर सा शूट करते हैं, क्योंकि बाथटब में सब लोग सेक्सी सेक्सी करते हैं, हम भी सेक्सी सेक्सी शूट करेंगे, बट हम इस लुक में इस लेंगे। और यहाँ देखो, मैं पुराने जमाने की महारानियों की तरह अंगूर खाने की कोशिश कर रही थी शॉट के लिए, लेकिन अंगूर घुस ही नहीं रहा था मुंह के अंदर। आई मीन टू से, एक टेक, दो टेक, और हंसी रुके ही ना। फिर फाइनली एक टेक दिया, पता नहीं मेरा मुंह कैसा सा लग रहा था, चमकादड़ों जैसा स्क्रीन पे, पर हंसी बहुत आ रही थी और अंगूर बहुत ही ज़्यादा यमी थे। लेकिन एक्सप्रेशन तो छोड़ नहीं सकते ना, क्योंकि एक्टर हूँ, एक्टर अगर एक्सप्रेशन छोड़ देगा कैमरा के आगे तो कैसे चलेगा। और मुझे अंदर इतनी हंसी आ रही थी कि मैं क्या कर रही हूँ, पता नहीं क्या ही शॉट आएगा। लेकिन आई मस्ट टेल यू, पिक्चर्स तो बहुत ही किलर आई है। मैं हूँ ही किलर, अब थक चुकी हूँ। नहीं, मेरी बैटरी हमेशा चार्ज रहती है, लेकिन मेरे सारी टीम थक चुकी थी और उन्होंने कहा था अब हमें जाने दो। ऑल डन फॉर टुडे, बहुत सारी रील्स बना ली, बहुत सारा शूट कर लिया, अमेजिंग लुक था, और थक गए क्योंकि बहुत काम करना पड़ता है यार हम आर्टिस्ट लोगों को, बिफोर आफ्टर इतना सब कुछ शूट करने के लिए। व्लॉग शूट करो, रील शूट करो, बीटे शूट करो, पता नहीं क्या क्या शूट करो। बाकी सब आपको जो भी शूट का देखना है वो आप ऑब्वियसली इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लेना, रूमा शर्मा इंस्टाग्राम आईडी है मेरा। अब मैं जा रही हूँ सोने, क्योंकि कल भी नया दिन है और नया शूट है, नई लुक्स है, सो स्टे ट्यून्ड। बाकी मेरे ब्लॉग को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। अब मैं आपको मिलूंगी अपने नेक्स्ट ब्लॉग में नए लुक के साथ, लेकिन चेन्नई में। बाय।